देख नाना है यो, जिस तरह तेरा बड़सी वाला नाना है ना उस तरह ये मेरा नाना है। नमस्ते कर दे नाना ने, राम राम कर दे नाना ने। वीर जब टचिंग कर दे हैं देखिए वो आ गया। और भाई अब ये भी आ गए हैं, रवि आ गया, मम्मी आ गई। सारा ही आ गया था हम तो। हैं? क्या बात होगी? अरे बिरसम बिना काटे हिरती हमने अब जमा थे के वाड़ कासण छोड़या है दूध दर छोड़या है अड़ बता के करोल बाग था देखण ने इतर सुड़सान लिए हांडा है काट तो ही बताने, काटने खातर तो बुलाई है। काटने खातर मैं तो मोनिका काटे की मोनिका काटे जा काट भाई मोनिका। तनवीर ने छोड़ा दिखा फिर तो वीडियो दिखाता भी कोने रहे ये इनने दिखानी चाहिए। तेरा मम्मा देख सारा सोता रखा वो डेट सीन रसोई करने सोया सारा सोता रखा आपका देखिए
कद आवे आ जा ले रे जोकर को फोन मोबड़ी अच्छा गोदी लेके चल रहे हैं आजा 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 मेरे के लिए पापा के लिए कौन आओ वीर सब्जी मंडी में हाल वो देख वो वीर ने देख कर ले गया देखिए वो रहा 10x जूम करके देखा क्या करे भाई वो बलर हो गया तो उसके पास चला क्या पल्ली तो घनी ला रहा किन्नू का 3-4 बार रोटी काटनी है ताती एक ही बस पड़ोसियों के लिए आओ ये देख के करना फिर क्या कर रही हो है घास पाड़िया सारी गाजर पाड़ के खा ले वीर हैं बंदर कड़े है मट्टी क्यों खावे जा डोले डोले दे अब उस तरह चल जा तेरी मम्मी तरह चल जा जा जी लग रहे खेत में तेरे हैं ये ब्लूटूथ भी है कनेक्ट हो जाए इसका हाँ तो फोटो इससे खींचे हैं ब्लूटूथ तो रही भी हो ना हुआ है अलग ऐप हुआ है एक मोजा मिनी उससे कनेक्ट हो जा वैसे केबल डाल दिया कि मैं जरूरत कन्वर्टर केबल डाल दिया केबल भी है वो भी गल है केबल फोन में लग जाएगी इसमें कनेक्ट हो जाएगी फिर चाहे ब्लूटूथ यू वांट टू स्लैप मैन बंद रखवा दे आँख करिए नू कर दे नू ना कर नू ने कैमरा कन कर देख कर करिए आँख फोन कन कर दे देख वीरे फोन कन कर दे आँख के बंदर उड़ा दी तो ना शू शू नू खेलेगा तू आ वीर नू खेलेगा तेरे जी लग क्यों रे हैं आजा वीर आजा चला वीर रोटी खा लो वीर एक बज गया होगा ये मिल सीटी मारा है क्या की बज गए क्या की सीटी थी फार्म है यार क्या को फार्म है मुर्गी फार्म उसमें मतलब खाना को टाइम हो गया रेस्ट ऑफ पता लिया ना कौन का कड़ा लिया जो कर था क्या बोला तेरा पता है पेट्रोल पे यारे ये गाजर होगी भाई टाइगर है तो टाइगर और के बोर आखिर है टाइगर है तो कौन ना ये वीर चैनल को ग्रोथ करेगा
उल्टा लटका दी, नहीं उल्टा कर दे, करिए उल्टा और उल्टा कर दे, टांगा पे छोड़ दो वीर। छोड़ दो, बता दो चैनल की ग्रोथ तू करेगा क्या वीर? छोड़ दे फोन ले ना। ओए खड़े ले आबू वीर, खड़ा हो ले, खड़े हो ला चिंगा मिंगा। चल चल उठा माई फोन। कौन चला रहा है? आओ भाई आओ। बोलो रवि, इसका मुंह पता क्यों पड़ा? और तो कौन ले गया है? अच्छा ना, फिर उनकी ट्रैक्टर क्यों पड़ा है? जो लाओ अमित अरे तो लोगों को पड़ गया। पता नहीं करके गाली चोरी की वीर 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 बेटे, अब मैं रुक जा, बिठा के ले जा, ओए डर जा, ट्रैक्टर में कौन आवे, डर जा, वो गई, बिठा ले, आगे पीछे ले, पीछे पीछे ले, कौन नहीं पड़ा, तू जाने चल भाई, पापा रोटी धर ले, हैं ना रहने दे जा।
बाय बाय होगी। ये वीर मेरे तरफ जमा करवा दे। बाय बाय रवि आसी। अरे वो Monkey. अब आ गए आप उन लोग घर। ये आ गए डैडी जी। गेट खोल दिए। पहले बोल दूँ गाँव में जाऊँ। काम में जाओ ये बरे। मम्मी पूछ लो। कर दे दोबारा बंद। हैं? तो क्या करेगा? ये बात 2 मिनट में दे के। हमारे गांव के मंदिर में मंदिर ये सामान देना था पंडित जी को। मेरे को तो लगता नहीं यहाँ कोई होगा। चलते हैं वापसी से घर।